तमिलनाडु के कंपनी द्वारा बनाए गए कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप पीने से अब तक मध्य प्रदेश और राजस्थान में 18 मासूम बच्चों की मौत हो चुकी है। पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र की सरकारों ने कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप पर पाबंदी लगा दी है। तमिलनाडु सरकार ने कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप बनाने वाली कंपनी की फैक्ट्री को सील कर दिया है। हैरानी की बात यह है कि गुजरात की दो बड़ी कंपनियों के कफ सिरप रिलाइफ, रेसिपी फ्रेश टीआर में भी भारी गड़बड़ी मिली है। कोल्ड ड्रिफ्ट पीने से जिन 18 बच्चों की मौत हुई है, उन सभी बच्चों की किडनी फेल हो गई थी। तमाम कोशिशों के बाद भी उन्हें बचाया नहीं जा सका। अभी भी मध्य प्रदेश के कई बच्चे नागपुर के अस्पताल में हैं। अभी तक इस दवा का कहर मध्य प्रदेश और राजस्थान में दिखा है।